अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी विद मलिया। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ खांसी का इलाज। आपकी चाहे खांसी जो है वो खुश्क खांसी है या बलगम वाली खांसी है, दोनों का इलाज मैंने इस वीडियो में बता रखा है, तो आपने इस वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को लाजमी दबाएँ। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को कर दें लाइक, शेयर और नीचे कमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और किस तरह की वीडियोज़ आप और देखना चाहते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। खांसी करने से जो है आपके फेफड़े और आपकी सांस लेने वाली नली जो है वो दोनों डैमेज हो जाते हैं, और खांसी से जो है आपको बहुत ज़्यादा परेशानी भी होती होगी, बहुत ज़्यादा उलझन भी होती होगी कि क्यों मुझे इतनी ज़्यादा खांसी आ रही है। खांसी जो है वो बहुत ज़्यादा तरीक़ों से भी हो सकती है और बहुत ज़्यादा जो है वो वजूहात की वजह से भी हो सकती है। खांसी जो है वो खुश्क खांसी भी होती है और बलगम वाली खांसी भी होती है। नामुनासिब खाना खाने की वजह से भी खांसी आ सकती है। ज़्यादा खट्टा खाने से भी जो है आपको खांसी आ सकती है। अचार का जो तेल होता है उससे भी आपको खांसी आ सकती है। इसके अलावा ऐसे मसाले जिसमें मिलावट की जाती है उससे भी खांसी आपको आ सकती है। शदीद खांसी और लंबे अरसे तक खांसी जो है वो किसी बीमारी की अलामत भी हो सकती है। अभी जो रेमेडी मैं आपको बताने वाली हूँ वो बलगम की खांसी को छोड़ के बाकी किसी भी तरीके की खांसी के इलाज के लिए है। बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट आपको मिलेगा। अगर आपको खांसी जो है वो खुश्क आती है या हर वक्त आपको खांसी आती रहती है, या फिर आप जब खाना खाते हैं या पानी पीते हैं तब आपको खांसी आती है, या फिर जब आप सांस लेते हैं तब आपको खांसी आती है, तो जो रेमेडी अभी मैं आपको बताने वाली हूँ ये रेमेडी आप लोगों के लिए है। नुस्खा आप नोट करें। आपने क्या करना है कि शहद की एक छोटी चमची ले लेनी है, उसके अंदर आपने कलौंजी का तेल की एक छोटी चमची डाल देनी है, यानी कि आपने दोनों की एक एक चम्मच लेनी है और उसको मिक्स कर लेना है, और आपने इस रेमेडी को इस्तेमाल कर लेना है। आपने इस रेमेडी को इस्तेमाल किस तरह से करना है कि आपने दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करके उसको उस तरह से ही निगल लेना है। जो है आपने पानी का इस्तेमाल नहीं करना, निगलते वक्त भी आपने पानी का इस्तेमाल नहीं करना, और इस रेमेडी को इस्तेमाल करने के बाद भी आपने तकरीबन आधे घंटे तक तो पानी बिल्कुल ही नहीं पीना। जब भी आप कलौंजी का तेल या शहद इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद जो है आपने पानी का इस्तेमाल नहीं करना, ये आपके लिए अच्छा नहीं होता। शहद को जो है आप पानी के साथ फिर भी निकल सकते हो, लेकिन जो है कलौंजी का तेल जिस रेमेडी में इस्तेमाल किया जाता है उस रेमेडी में आपने पानी का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करना। इस रेमेडी को, इस नुस्खे को आपने इस्तेमाल जो है कितनी दफ़ा करना है वो आप अपनी खांसी के मुताबिक देख लीजिए। अगर आपको शदीद खांसी आ रही है तो आप दिन में इसको 3 दफ़ा लाजमी इस्तेमाल कर लें। अगर आपको इतनी शदीद खांसी नहीं है तो दिन में आप 2 दफ़ा ही इस्तेमाल कर लें, वो भी आपके लिए काफ़ी है। अदरवाइज़ अगर आपको मामूली सी खांसी है जो कि मौसमी के चेंज होते हुए आपको खांसी होती है नॉर्मली, तो आप 1 दफ़ा इस्तेमाल कर लें तो वो भी आपके लिए काफ़ी है। यानी कि हर दिन आप 1 दफ़ा इस्तेमाल कर लें, जब तक खांसी ठीक ना हो जाए आपने इस नुस्खे को इस्तेमाल करते रहना है। इस रेमेडी को आप निहार मुँह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि आपने इस रेमेडी के साथ पानी का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करना है, तभी आपको बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा। और एक बात कि आपने खाना खाने के फ़ौरन बाद ये नुस्खा इस्तेमाल नहीं करना। आपने खाना खाने के 1, 1.5 या 2 घंटे बाद ही आप इसको इस्तेमाल करें। दूसरा नुस्खा मैं शेयर करने जा रही हूँ बलगम की खांसी के लिए। जिन लोगों को बलगम की खांसी है तो वो इस रेमेडी का इस्तेमाल लाजमी करें। जिन लोगों को सीने पे जो है बलगम जमी हुई है और खांसी के साथ आपको बलगम आता है, रेशा आता है, तो आपके लिए ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा करामत है। ये नुस्खा शहद के साथ इस्तेमाल किया जाएगा। शहद अल्लाह ताला की नेमत है, इसमें बहुत ज़्यादा खसूसियात जो है बहुत अच्छे हैं आपके लिए। तो मैं आपको नुस्खा बताती हूँ, आप नुस्खा नोट करें। तो रेमेडी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपने क्या करना है कि आपने शहद का इस्तेमाल करना है। शहद के इस्तेमाल से जो है बलगम की खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। आपने शहद की 1 चमची लेनी है और बग़ैर पानी के आपने उसको खा लेना है। ये तो बहुत ही इजी आसान सा नुस्खा है। ये बलगम वाली खांसी जो है उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ही कारगर नुस्खा है। इससे आप लाजमी इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आपको बलगम की खांसी है तभी आप इस्तेमाल करें। अगर आपको खुश्क या किसी और तरीके की खांसी है तो आप मेरा पहला बताया हुआ नुस्खा उसको इस्तेमाल करें।
इस रेमेडी को आप किसी भी वक्त जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको खांसी आए तब भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी मसला नहीं है कि आपने दिन में एक ही दफ़ा इस्तेमाल करना है या 2 दफ़ा, इसमें ऐसी बात नहीं है। जब भी आपको खांसी आए तब भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जब चाहे आपकी मर्ज़ी आप इस्तेमाल करें। खांसी एक ऐसी चीज़ है जो कि साल में आपको एक दफ़ा तो होती होगी, चाहे वो सर्दियाँ हो रही हों तब आपको हो या गर्मियाँ हो रही हों तब आपको हो। तो आपने इस वीडियो को शेयर लाजमी करना है लोगों के साथ, ताकि लोगों को भी पता चल सके कि शहद के साथ और नेचुरल चीज़ों के साथ भी इलाज किया जा सकता है। आप अगर दवाइयाँ लेते हैं तो खांसी शायद आपकी ठीक हो जाए, लेकिन अगर ना हो तो आपको साइड इफ़ेक्ट दवाइयों की मिलती हैं। तो आपने ये जो घरेलू नुस्खा है, ये नेचुरल नुस्खा है, आपने इसको लाजमी इस्तेमाल करना है और आगे शेयर भी लाजमी करना है। तो आज की मेरी वीडियो बस इतनी ही थी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर आप पसंद आई है तो वीडियो को कर दे लाइक, शेयर लाजमी कीजिएगा और नीचे कमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और अगर कोई सवाल पूछना है तो नीचे कमेंट करके लाजमी पूछें। और आपने चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कर लेना है, साथ में बेल आइकन को भी लाजमी दबा देना है। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।